नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल टेक्निकल ओपिनियन में। और आज मैं आपको ये सिस्का का पावर बूस्ट 100 पावर बैंक की अनबॉक्सिंग करूंगा आपके सामने, और इसके बारे में कुछ फीचर्स बताऊंगा आपको कि कितना फास्ट चार्ज करता है ये मोबाइल का और इसका रिव्यू कैसा है। चलिए शुरू करते हैं। ये आप देख सकते हैं सिस्का एलईडी का सिस्का पावर बूस्ट है, पावर बैंक 100 है, पावर बूस्ट 100 इसका नाम है। ये सिस्का का काफ़ी सर्टिफाइड है ये। अब इसको देखते हैं कि ये कैसा है। चलिए, इसको मैंने फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डे से इसको मंगवाया था। इसको मैंने कुछ 699 रुपीज़ का खरीदा था, जबकि अब इसका प्राइस 899 रुपीज़ है, मतलब 200 रुपया बढ़ गया है इसका प्राइस। बिग बिलियन डे के लूट में मैंने इसको परचेस किया था। देखते हैं इसकी कैसे स्पेसिफिकेशंस। इसको एक मिनट साइड रख देते हैं, एक बार इसके ऊपर की चीज़ें पढ़ लेते हैं। इसकी ये 10,000 mAh का पावर बैंक है ये, और इसमें 6 मंथ की आपको वारंटी मिलती है। इसमें आपको 2 आउटपुट मिलते हैं, दोनों आउटपुट 2.1 एम्पियर के, यानी कि ये फास्ट चार्ज करेगा आपके मोबाइल को। लिथियम आयन बैटरीज है इसके अंदर, जो कि BIS सर्टिफाइड है। ये 285 ग्राम्स का इसका वेट है। चलिए इसमें अंदर इसको देखते हैं, इसको साइड में रखते हैं। जैसे कि देख सकते हैं आप, ये फ्लिपकार्ट की चलिए इसको साइड में रखते हैं। ये रहा एक सिस्का का USB कॉर्ड। तो इतना खास नहीं लग रहा है मुझे, ये काफ़ी छोटा वायर है, और इसमें आपको सिस्का की ब्रांडिंग मिल जाती है। इस पर आप देख पा रहे हैं कि नहीं, लेकिन इसमें सिस्का की ब्रांडिंग लिखी हुई है। कॉर्ड काफ़ी छोटा है, और इसकी क्वालिटी भी कुछ खास अच्छी नहीं है। ये रहा, इसमें आपको पहले मिलता है वारंटी कार्ड सिस्का की तरफ से। वारंटी कार्ड मिलता है आपको सिस्का की तरफ से, और यहाँ पे कुछ आपको यूज़र मैनुअल मिल जाते हैं कि को किस तरह से इस्तेमाल करता है। सेफ्टी टिप्स बताए गए हैं इसके अंदर, और यहाँ पे आपको चार्जिंग के बारे में बताया गया है। यहाँ पे साफ लिखा है कि इसमें 6 आवर्स की बैटरी, इसको 6 आवर्स लगते हैं फुल्ली चार्ज करने के लिए। चलिए हम देखेंगे कि इसको कितना समय लगता है चार्ज करने के लिए। और ये रहा हमारा पावर बैंक। ये इसमें भी वही सब चीज़ें लिखी हैं जो वहाँ ऊपर लिखी गई थी। इसमें कहीं पर भी मैं ढूंढ रहा हूँ कि ये मेड इन चाइना प्रोडक्ट है कि नहीं है, लेकिन ऐसी कहीं पे यहाँ पे लोगो नहीं दिया और टैग नहीं लगाया गया कि मेड इन चाइना है। सिस्का का ये ब्रांडेड है, तो और 699 में काफ़ी अच्छी डील मिली है हम लोग को। अगर आप अभी परचेस करना चाहते हैं अभी, फिर भी इसका प्राइस ड्रॉप होने के चांसेस हैं, क्योंकि इसकी सेल्स काफ़ी है और सबसे ज़्यादा रिव्यूड यूनिट है। अरे फ्लिपकार्ट के ऊपर सबसे ज़्यादा रिव्यू किया गया पावर बैंक यही है, इसलिए मैंने इसको ऑर्डर किया था। जैसे इसमें यहाँ पे आप देखेंगे, यहाँ से आपको चार्ज करना है, और यहाँ से आपको आउटपुट केबल्स मिलेंगे USB के, जिससे आप अपने मोबाइल को चार्ज कर पाएंगे। इन द बॉक्स हम लोग ने निकाला था, तो इसमें सिर्फ एक ही पॉइंट है, यानी कि मतलब चार LED इंडिकेटर, मतलब 25%, 25%, 25% और 25%। तो फिलहाल इसके अंदर 25% के अंदर की बैटरी बची हुई है। अब हम इसको देखिए तो ये काफ़ी अच्छा लुक, प्रीमियम लुक है, बहुत हैंडी है ये हाथ में पकड़ने के लिए। और अब देखते हैं कि ये हमारे मोबाइल को कितना तेज़ी से चार्ज कर पाता है। पहले हम इसके केबल से सिस्का वाले केबल से इसको चार्ज करके देखेंगे मोबाइल को, ये कितने मिनट में 1% करता है। और बाद में हम इसको फ्लिपकार्ट के स्मार्ट बाय से मैंने एक चार्जर, ये एक फास्ट चार्जर है। अगर आपको इसका रिव्यू देखना है तो आपको नीचे ऊपर यहाँ पे आई बटन में मिल जाएगा। ये फास्ट चार्जर है, जो कि इसके बारे में मैंने इसकी पूरी रिव्यू और अनबॉक्सिंग की है। तो मैं इसमें क्या करूँगा कि इसको इसके USB केबल से भी चार्ज करके देखूंगा, जो कि हम लोग दावा करते हैं कि 2.4 एम्पियर का USB केबल है, और आपको इसको देख के मालूम भी पड़ता होगा कि काफ़ी अच्छी क्वालिटी का USB केबल है। तो चलिए एक मोबाइल फ़ोन को चार्ज करके देखते हैं। तो ये मैं रिकॉर्ड नहीं कर पाया, मैं रिकॉर्डिंग बटन क्लिक करना भूल गया, लेकिन मैं आपको बता दूं कि मैंने इसको अपने सैमसंग के फ़ोन पे भी और कूलपैड Note 3 पे भी, दोनों पे ये दोनों केबल के इस्तेमाल से चार्ज किया। और मैंने ये देखा कि ये जो सिस्का का ये वायर है, ये 1% करने के लिए तकरीबन डेढ़ मिनट ले रहा था, और जो कि हमारा फ्लिपकार्ट का स्मार्ट बाय का चार्जर है, ये 1 मिनट में 1% चार्ज कर दे रहा था, जो कि ये दावा करता है 2.4 एम्पियर का। तो इसका मतलब ये फास्ट चार्जिंग केबल नहीं है, और ये फास्ट चार्जिंग केबल है, तो अपने को उससे फ़र्क नहीं पड़ता। और मैंने ये सिस्का को भी पूरा चार्ज किया हुआ है, तो मुझको तकरीबन इसमें 7 से 8 घंटा चार्ज किया था, जबकि इन लोग ये दावा करते हैं कि 6 आवर्स इसको लगते हैं फुल बैटरी फुल होने में, लेकिन ऐसा नहीं है। इसको 7 से 8 घंटा लगता है पूरा चार्ज होने के लिए। अब सबसे मुझको बढ़िया इसमें ये लगा कि ये सिस्का का ब्रांडेड कंपनी का पावर बैंक है, जो कि इतनी आसानी से ख़राब नहीं होना चाहिए। और इसमें आपको 2 आउटपुट मिलता है, और दोनों फास्ट चार्जिंग के आउटपुट है, ऐसा नहीं एक ज़्यादा है कि एक कम है। मैंने दोनों को चेक किया है, और
एक और चीज़ मुझे आपको बतानी है कि जैसे कि ये रहा, मैंने फ्लिपकार्ट के बिग बिलियन डे से इसको परचेज़ किया था 699 रुपीज़ का, और इसके बॉक्स पे मुझको पता चला है कि इसके बॉक्स पे इसकी MRP कुछ 1899 लिखी हुई है, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। तो अपने को इससे फ़र्क नहीं पड़ता, ये फिर भी फ्लिपकार्ट पे फ्लक्चुएट करता रहता है। आप इसको नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक मिलेगा, आपको अगर परचेस करना है तो कर सकते हैं। बेस्ट पावर बैंक है, मुझे ये कहना पड़ेगा, मैं इसको काफ़ी इस्तेमाल कर रहा हूँ। और ये 10,000 mAh का सबसे सस्ता पावर बैंक मुझको मिला है, जो कि एक ब्रांडेड कंपनी का है, सिर्फ 700 रुपये में। और अगर आप इसको बाय करना चाहते हो तो इसको तुरंत नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, वहाँ से इसको परचेस कर सकते हैं। ये बहुत ही अच्छा पावर बैंक है तो चलिए इस वीडियो में इतना ही। और भी ऐसे वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने सारे दोस्तों को ये पावर बैंक के बारे में ज़रूर बताइए। धन्यवाद दोस्तों।